रिलैक्स छोड़ देना बिल्कुल। नेवल करेक्शन करेंगे ना धीरे धीरे, दर्द भी कम हो जाएगा, भूख लगना भी नॉर्मल हो जाएगा, और फिर मोशन वगैरह का भी नॉर्मल सिस्टम आ जाएगा। लेकिन कोई भारी सामान नहीं उठाना, और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। चाय कॉफ़ी वगैरह कुछ लेते हो, बंद कर दो बिल्कुल अभी के लिए। मिर्च मसाले ज़्यादा लेते हो या तला हुआ कुछ, वो भी बंद कर दो। 3-4 दिन नारियल पानी लेना है, और लाइट खाना खाना है, लाइट ही नाश्ता करना है।